गाइस, कैसे हो आप सब। गाइस, जैसे कि आपने मेरी पुरानी वीडियो अगर देखी हैं तो उसमें भी मैंने कहने का मतलब बताया है एलईडी बल्ब रिपेयर कैसे किए जाते हैं घर पे। ठीक है, तो आज की वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ठीक है, तो आपकी आज की वीडियो कहना शुरू करता हूँ। जैसे आप देख रहे हो, ये मेरे हाथ में एक बल्ब है। ठीक है, तो इसका मैं दिखाना चाहता हूँ। कहना जो कैब है, डिस्पोजल है, जो भी है ना, तो ये खुलता नहीं है यहाँ से। ठीक है, इसको आपको जहाँ से कुछ कोई भी, जैसे कहना कुछ भी ले लो तो इससे जहाँ से मारना पड़ेगा तभी खुलेगा ये। ठीक है, तो इसको खोलने के बाद आपको दिखा देता हूँ, जैसे अगर देख पा रहे होंगे आप। ठीक है गाइस, तो जैसे मैं इसको होल्डर में लगाता हूँ। ठीक है, जैसे होल्डर पे लगाया, ये बिल्कुल जग नहीं रहा है। ठीक है, बिल्कुल भी नहीं जग रहा है। ठीक है, अब सबसे पहले जो कहने का मतलब बल्ब को चेक करने की जो कुछ कोई भी प्रॉब्लम है जहाँ से कैसे पता चलेगा, आपको ऐसी एक चिमटी लेनी है। ठीक है, इसको अच्छी तरह से टेपिंग कर लेना ताकि आपको करंट वगैरह कुछ ना लगे। ठीक है, जैसे मैंने की हुई है। ठीक है, अब इससे क्या होगा, जहाँ से आप एलईडी को ऐसे शॉर्ट करके देखोगे। ठीक है, सबसे पहले जो आजकल एलईडी में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, बल्ब में जो आजकल प्रॉब्लम आ रही है, मेजर प्रॉब्लम जो, ठीक है, जहाँ से चेक करते जाते हैं। ठीक है, सारी को चेक करते हैं। भाई जैसे मैं चेक कर रहा हूँ, ठीक है, सभी चेक करते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं। वैसे मैं एक बात बता दूँ, ये ड्राइवर वाला है। ठीक है, जो एलईडी बल्ब है ये। ठीक है, जैसे कि आप चेक कर पा रहे हैं, आप देख रहे होंगे कि ये पूरा का पूरा जल रहा है। ठीक है, जो इसकी एलईडी है एक ख़राब हो चुकी है, जो ये वाली है। ठीक है, तब इसको एक बार दोबारा चेक करते हैं। आप देख रहे होंगे। ठीक है, उसके बाद आपको करना क्या है, कहने का मतलब जो भी एलईडी ख़राब होगी या फिर, ठीक है, उसका कैप उतारने के बाद, ये उतारने के बाद आपको क्या देखना है, यहाँ पे जो एलईडी है ना, अगर आप देख पा रहे होंगे, इसके ऊपर ना ब्लैक सा बिंदु बन जाता है। ठीक है, जो ख़राब होगी, अगर नहीं ख़राब होगी तो फिर इसमें कहने का मतलब जो ड्राइवर होता है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर वो तो खोलने के बाद ही चेक करे पता चलेगा। बट जो प्रॉब्लम आ रही है आज के टाइम में, वो ज़्यादातर इन्हीं में आती है। ठीक है, ऊपर की एलईडी में आती है। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, इसका ना छोटा सा हिस्सा है ना, ये शायद गिरा होगा बल्ब। ठीक है, जहाँ से छूट चुका है। ठीक है, ऊपर का जो पीले कलर का होता है। ठीक है, अब इसको हम पूरा ही हटा देते हैं, जो सिंपल तरीका आपको बता रहा हूँ। ठीक है, जैसे हटा दिया, अगर आप देख पा रहे हैं। ठीक है, इसको हटाने के बाद क्या करेंगे, शोल्डरिंग मशीन लेंगे। ठीक है, ठीक है, उसके बाद यहाँ से इसको शॉर्ट कर देंगे। ठीक है, शॉर्ट करने के बाद अभी इसको देखते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये पूरी की पूरी सही, कहने का मतलब चल रही है। ठीक है, ठीक है, एक बार दोबारा चेक करके देख लेते हैं। ठीक है, पूरी ये जलने लगी हमारी जो एलईडी बल्ब है। ठीक है, तो गाइस, ये जो एलईडी बल्ब है, ठीक है, ड्राइवर वाला है। ठीक है, अगर जे ब्लैक कलर यहाँ पे नहीं दिख रहा है आपको, थोड़ा सा बिंदु भी नहीं दिख रहा है कोई भी एलईडी में, या फिर कोई भी एलईडी टूटी नहीं है यहाँ से, ठीक है,
तो फिर इसके अंदर प्रॉब्लम हो सकती है। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि अंदर प्रॉब्लम क्या आती है। जैसे ये ड्राइवर है ना, आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये है ना, उसमें भी दिखा दूंगा कि आप इसमें क्या प्रॉब्लम आती है, अगर जहाँ से ठीक है पूरी और जहाँ से नहीं चल रही है, अंदर से कहना कोई कंपोनेंट जैसे ख़राब हो चुका है, फ्यूज़ वगैरह ख़राब हो चुका है, वो भी अगली वीडियो में आपको दिखा दूँगा, ठीक है। उसके बाद इसको मैं फिर भी एक बार चेक कर लेता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो वैसे एक बात बताना चाहता हूँ, ये बिल्कुल सिंपल तरीका है घर पे रिपेयर करने का एलईडी, ठीक है। कोई भी छोटे से छोटा बच्चा भी ये रिपेयर कर सकता है और ठीक कर सकता है, ठीक है। बट उसके लिए आपको क्या चाहिए, ये चिमटी चाहिए, नहीं तो आप कोई भी वायर ले सकते हो। अगर ये नहीं है आपके पास कोई भी वायर, जैसे मान लो कि आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने यही ले ली, बट ये पूरी की पूरी ना जहाँ से कहीं से भी वो नहीं होनी चाहिए, जैसे टूटी हुई जहाँ कुछ भी करंट लग सकता है आपको, ठीक है। उससे क्या होगा, फिर आप इससे क्या करोगे, जैसे मैंने इससे शॉर्ट किया है ना, जैसे इससे किया है ऐसे, ठीक है, एलईडी को, और इससे क्या करोगे, ऐसे पकड़ के यहाँ से ऐसे ही शॉर्ट कर दोगे, ठीक है। वायर कुछ भी लेके, बट अपनी सेफ्टी का पहले ध्यान रखना, उसके बाद ही ये करना है, ठीक है। तो उसके बाद ये तो हो चुका ठीक है गाइस। तो बस आज की वीडियो इतनी छोटी सी वीडियो है, एक छोटी सी वीडियो है जो कहने को, आज की वीडियो इतनी। चैनल को सब्सक्राइब करें, जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और लाइक करें साथ, ज़्यादा से ज़्यादा। थैंक यू कहने वीडियो देखने के लिए, वॉच करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a